मेरा नाम है मिस्टर टेक्निकल हैकर और आप लोग देख रहे हैं मिस्टर टेक्निकल हैकर एक बार फिर से। तो आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दो। तो आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसमें मैंने एक बलून फुला के इसमें पानी भर करके और अब हम उस बलून को फ्रीज में रखेंगे और उसके बाद देखेंगे, इसे 6 घंटे तक छोड़ देंगे ऐसे ही। उसके बाद देखेंगे क्या ये बलून फटता है, अगर नहीं फटता है तो क्या होता है गाइस। तो ये हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए आ जाते हैं। तो ये बलून है, आप लोग देख सकते हो, इसके अंदर पानी मैंने भरा है। ये हम लोग का फ्रीज है, इसमें नीचे मैं फ्रीजर, ऊपर में फ्रीजर है तो मैं फ्रीजर में डाल देता हूँ इसे। यहाँ पे बस साइड में मैं ऐसे रख रहा हूँ और बस अब छोड़ देते हैं हम लोग इसे। तो फाइनली गाइस अब हो चुका है 6 घंटा और अब मैं निकालने वाला हूँ उस बलून को। तो क्या होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसे बाद में नॉर्मल फ्रीज में रख दिया था बाद में। और फिर ये देखो गाइस ये बलून। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये फट गया, तो नहीं गाइस ये बिल्कुल नहीं फटा है। तो बहुत ठंडा है लेकिन फिर भी ये बिल्कुल नहीं फटा है। तो अब हम लोग इसे निकाल करके देखेंगे, इसका पूरा ऑपरेशन करेंगे क्या है इसके अंदर। तो पहले मैं इसे थाली में निकाल लेता हूँ। आप लोग देख सकते हैं गाइस एकदम एक गोले जैसा है। इसे साइड में रख देते हैं और ये साइड से मैं चाकू ले लेता हूँ और एक चम्मच। तो अब मैं इसका ऊपर का काटने वाला हूँ। ये गाइस बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। आप लोग देख सकते हो इसके अंदर से बर्फ निकल रहा है। और देखो गाइस जस्ट आप लोग देखो कितना मस्त। और आइस जब हम लोग के टेम्परेचर में आया तो देखो इसका रंग जो था एकदम ट्रांसपेरेंट था लेकिन अब वाइट हो रहा है। मैं पहले इसका पानी फेंक लेता हूँ, उसके बाद अब आप लोग अच्छे से देख सकते हो। मैं बलून निकाल लेता हूँ उसके से। ओ गाइस एकदम जैसे दुकान सब में गोला होता है वैसा ही एकदम है। बस अब हम इसे कट करके देखते हैं। एकदम पानी पूरी जैसा है गाइस। तो बर्फ की पानी पूरी भी आप लोग इसे कह सकते हैं। इसके अंदर आप लोग देख सकते हो कैसा है, एकदम बर्फ जैसा। तो होप करता हूँ गाइस आप लोग को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। मैंने ये वीडियो में बहुत ज़्यादा मेहनत की है। तो प्लीज़ गाइस मैंने बहुत दिमाग लगाया है। देखो सर के बाल उड़ गए मेरे। तो प्लीज़ गाइस इस मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, सब चीज़ कर दो, बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दो प्लीज़। थैंक यू गाइस। जय हिंद, वंदे मातरम।